दादी और कबूतर ट्रेन की पटरी पे आम का पौधा लगा रहे होते हैं। फिर उसमें पानी डालते हैं। कुछ दिन बाद पेड़ लग जाता है और आम भी आ जाते हैं। एक दिन दादी कबूतर से कहती हैं, मेन बाजार जा रही हूँ, पेड़ का ध्यान रखना। कबूतर पेड़ की रखवाली कर रहा होता है। तभी उसी पटरी पे सामने से ट्रेन आ रही होती है। कबूतर ट्रेन को रोकवाने की बहुत कोशिश करता है। ट्रेन नहीं रुकी और पेड़ से टकरा जाती है। पेड़ नष्ट हो जाता है। फिर दादी बाजार से लौट के आती हैं और यह सब देख के दादी और कबूतर रोने लगते हैं क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।